हाय फ्रेंड, सुजीत राज इस चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसे आपको थंबनेल से पता चला, आज बात करें फोन के बारे में। फोन में आपका स्पीकर होता है, उसमें साउंड कभी कभी कम आना शुरू हो जाता है। अगर कम आता है तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, कभी सुनाई नहीं देता है, आपका किसी का फोन आया तो सुनाई नहीं देता है, या फिर कुछ साउंड आप बढ़ाते हो, म्यूजिक बढ़ाते हो तो फिर साउंड पूरा पता ही नहीं चलता है। तो इसको हम फिक्स कैसे करना है, इसका आज मैं पूरा तरीका बताऊंगा। इसको बढ़ाना कैसे, इसका पूरा तरीका बताऊंगा, वो भी घर बैठे। आपको कुछ नहीं करना, 2 से 3 सेटिंग बताऊंगा जिससे कि आपका साउंड बढ़ जाएगा। तो आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो पहली बार चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं हमेशा लाता रहता हूँ। आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस बताते हैं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपका सबसे पहले सेटिंग को ऑन करना होगा। जैसे मैं अपना सेटिंग ऑन किया, हम सेटिंग ऑन करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका हो जो सभी का सेम आता है। आपका कोई भी फोन होगा, रियलमी का होगा, ओप्पो होगा, रेडमी होगा, नोकिया, सैमसंग, कोई भी फोन होगा, सबका सेटिंग सेम होता है। तो सेटिंग जैसा मैं बताता हूँ, इसके बाद नीचे क्या क्या ऑप्शन आपको आएंगे जो मैं बताता हूँ। जैसे कि मैं सेटिंग ऑन कर लिया, ऑन करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिल जाता है, देख सकते हो, साउंड एंड वाइब्रेशन। हो सकता है आपका ये ऊपर नीचे हो, तो आपको खोज लेना कि कहाँ पे है। अगर यहाँ पे आपको नहीं मिलता है, जैसे कि यहाँ पे आप आगे पीछे करोगे आपको नहीं मिलता है, तो इसका दूसरा भी तरीका बताता हूँ कि कैसे आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पे डायरेक्ट ऊपर सर्च का ऑप्शन दे रहा है, तो आपको यहाँ पर सर्च पे ही आ जाना है। जैसे साउंड साउंड देखिए, साउंड एंड वाइब्रेशन आ गया। जैसे मैंने साउंड लिखा है, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ चुका है। इस पे फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। यहाँ पे सबसे ऊपर लिखना है वाइब्रेट ऑन रिंग, इसको ऑन कर देना है। इसके बाद नीचे आना है। नीचे आएंगे, देख सकते हो, मीडिया है, रिंगटोन है, नोटिफिकेशन है, अलार्म है। इस क्या करना है, आपको सबको बढ़ा देना है। जैसा कि यहाँ पे सबको यहाँ बढ़ा देना है, इसको भी बढ़ा देना है, इसको भी बढ़ा देना है, सबको बढ़ा देना है और यहाँ से बाइक आ जाना है। ये सेटिंग पहला हो गया है। सेटिंग होने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ से पूरा बाइक आ जाना है। बाइक आके मोबाइल को 2 मिनट के लिए स्विच ऑफ करना है। स्विच ऑफ करेंगे, 100% ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ठीक, कुछ का होता है क्या, कुछ के फोन में ये प्रॉब्लम सॉल्व अभी भी नहीं हुआ होगा। तो होगा क्या, आपके स्पीकर में हो सकता है डस्ट घुस गया होगा या हल्का फुल्का पानी चला गया होगा, जिसलिए साउंड लो आ रहा होगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर पे आना है या गूगल पे आना है। जैसा कि दोनों पे कोई ब्राउजर पे आप आ सकते हो, तो मैं यहाँ पर इसलिए गूगल ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे गूगल ओपन कर लिया, मैंने गूगल ओपन किया, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पे क्या लिखना है, SPA स्पीकर क्लीनर, यहाँ लिखना है, सर्च कर देना है। इसको सर्च करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। आप सबसे ऊपर देख सकते हो, लिख रहा है फिक्स माई स्पीकर इजेक्ट वाटर फ्रॉम योर फोन स्पीकर। इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। एक नया इंटरफेस ओपन हो चुका होगा। अब वो क्या करना है, नीचे आना है। नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ ऑप्शन मिल जाता है। जैसे देख सकते हो, ये ऑप्शन मिला है, ये पानी का थोड़ा सा ऑप्शन दे रहा है। इस पर क्या क्लिक करना है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करना है, 2 से 3 बार इसको क्लिक करना है। 2 से 3 बार क्लिक करेंगे तो जो भी आपका पानी यहाँ घुसा होगा, डस्ट घुसा होगा स्पीकर में, वो सब क्लीन कर देगा और ये आवाज करेगा। जैसे देख तो इस टाइप का आवाज करेगा। तो थोड़ा थोड़ा इसे बजाना है और इसे बंद करना है। इस तरह से आप 4 से 5 बार करोगे तो आपका फोन का स्पीकर साफ हो जाएगा, आराम से साउंड बढ़ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद प्लीज लाइक कीजिएगा और सभी फ्रेंड को शेयर कीजिएगा। अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या इंस्टाग्राम की आईडी डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ मुझे फॉलो करिए, तो वहाँ भी मुझसे बात हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।